हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल घरेलू नुस्खे विद कामिनी। तो दोस्तों, आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको कफ़ के बारे में बताने जा रही हूँ। कफ़ जो होता है दोस्तों, वो अभी ज़्यादा हो रहा है क्योंकि अभी जो है वो मानसून की यानी कि बारिश के मौसम चल रही है, जिसके कारण लोग ज़्यादा ज़ुकाम, खांसी, कफ़ और बुखार के चपेटे में आ रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, बारिश का मौसम अपने साथ बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस को लेके आता है। तो जब हमारा शरीर उसके संपर्क में आता है तो वो हमारी इम्यूनिटी को कमज़ोर बना देता है, जिसकी वजह से हमें तुरंत ही सर्दी, कफ जैसी बीमारियां हो जाती है। जैसे कि आपको सर्दी ज़ुकाम होता है तो तुरंत ही उसके कफ और सिर दर्द और बुखार जैसी समस्या को साथ में लाता है। तो दोस्तों, उसमें से ही एक आपको कफ के बारे में बताने जा रही हूँ। क्योंकि दोस्तों, कफ जो होता है वो गले में जम जाता है, जिसके कारण हमें सर्दी, खांसी जैसी तकलीफ़ें होती है। वो दोस्तों, आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको कफ के बारे में बताने जा रही हूँ। उसे दूर करने के घरेलू नुस्खों के बारे में बताने जा रही हूँ, जो कि बहुत आसान और एकदम सिंपल है। आप आसानी से अपने घर पे उसको ट्राई कर सकते हैं और कफ को हमेशा के लिए दूर भी कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। तो अब दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अब दोस्तों, हमारा जो सबसे पहला नुस्खा है, जिसमें आपको चाहिए होगा प्याज। इसमें आपको क्या करना है, प्याज जो होता है वो लेना है और उसको पानी में डाल के उबालना है और फिर उस उबले हुए को आपको पीना है, जिससे आपको तुरंत ही कफ की समस्या आपकी दूर हो जाती है। क्योंकि प्याज की जो तारिश होती है दोस्तों, वो गर्म होती है और उसको उबालने के बाद जब हम उसको पीते हैं तो वो हमारे गले से होके निकलता है, जिसके कारण हमारा कफ जो होता है वो तुरंत ही दूर हो जाता है। अब दोस्तों, अगला आता है हमारा दूसरा नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए शहद। तो दोस्तों, थोड़ा थोड़ा शहद दिन में 4 बार लेने से आपकी जो कफ की समस्या होती है वो तुरंत ही दूर हो जाती है। क्योंकि दोस्तों, इससे आगे भी वो खांसी वाला वीडियो बनाया था, उसमें भी मैंने शहद बताया था आपको कि अगर आप शहद और हल्दी को मिक्स करके खाते हैं तो आपको खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। इसी तरह से कफ में भी अगर आपके गले के हिस्से में कफ जम गया है तो आप दिन में थोड़ा थोड़ा करके शहद 4 बार लेते हैं तो आपका वो जो कफ होता है वो समस्या आपकी दूर हो जाती है। अब दोस्तों, आगे आता है हमारा तीसरा नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए अदरक का रस और शहद। तो दोस्तों, इसमें आपने क्या करना है, अदरक लेना है, उसका एक टुकड़ा, और उसको कूट के या पीस के उसका रस निकाल लेना है थोड़ा सा, और उसमें थोड़ा सा शहद मिला के दोनों को अच्छे से मिला के फिर उसको पीना है, जिससे आपकी जो कफ की समस्या है वो दोस्तों हमेशा के लिए दूर हो जाती है। अब दोस्तों, अगला आता है हमारा चौथा नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए होगा 3 ग्राम जितना तुलसी का रस, 3 ग्राम जितना अदरक का रस और साथ ही 1 चम्मच शहद। तो दोस्तों, इसमें मैंने जैसे कि आपको बताया कि इसमें आपको तुलसी लेना है, तुलसी के पत्ते, और उसको पीस के उसका करीबन 3 ग्राम जितना रस निकाल लेना है। साथ ही आपको अदरक का टुकड़ा लेना है, उसका भी 3 ग्राम जितना रस निकालना है और उन दोनों रस को मिला के फिर उसमें 1 चम्मच साथ ही शहद मिला देना है। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिला के आपको खाना है, जिससे आपका कफ दूर हो जाता है। अब दोस्तों, अगला आता है हमारा 5वां नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए इलायची, सिंधव नमक, घी और शहद। तो दोस्तों, इसमें आपको 4 चीज़ें चाहिए होगी। सबसे पहले इलायची लेनी है, उसको आपको कूट के पाउडर कर लेना है। साथ ही सिंधव नमक लेना है, वो तो पाउडर के रूप में ही होता है, और घी लेना है और शहद लेना है। चारों चीज़ों को अच्छे से मिला के आपको चाट लेना है, जिससे आपका कफ तुरंत ही दूर हो जाता है। अब दोस्तों, आगे आता है हमारा छठा नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए होगा खजूर और गर्म पानी। तो दोस्तों, इसमें आपने क्या करना है, अगर जो कफ की आपकी समस्या है वो अगर फेफड़ों तक पहुंच गई है, फेफड़ों में भी अगर आपका कफ जम गया है, तो इसमें आपको रोज़ थोड़ी थोड़ी खजूर खा के उसके ऊपर 5 घूंट गर्म पानी के पीने से कफ अगर आपका जम गया है तो वो पतला होके निकल जाता है और आपके फेफड़े साफ़ हो जाते हैं। अब दोस्तों, अगला आता है हमारा 7वां नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए अदरक का रस, नींबू का रस और सिंधव नमक। तो दोस्तों, इसमें आपको 3 चीज़ें चाहिए होगी। पहले आपको अदरक का रस निकाल लेना है, फिर उसमें नींबू का रस मिलाना है और साथ ही साथ उसमें थोड़ा सा सिंधव नमक मिलाना है।
तीनों चीज़ों को दोस्तों अच्छी तरीके से मिला लेना है और खाना खाने से पहले लेना है, जिससे आपकी कफ की समस्या या फिर सांस की समस्या हो या फिर अगर खांसी की समस्या हो तो ये तीनों समस्या आपकी दूर हो जाती है, ठीक हो जाती है। अब दोस्तों अगला आता है हमारा 8वां नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए दूध, हल्दी, नमक और गुड़। तो दोस्तों इसमें आपको 4 चीज़ें चाहिए होगी। इसमें आपको क्या करना है मैं आपको बता दूं कि इसमें सबसे पहले आपको एक बर्तन लेना है और उसमें दूध डालना है, फिर उसको गर्म करना है। साथ ही साथ उसमें आपको हल्दी, नमक और गुड़ ये तीनों चीज़ें डाल के अच्छे से मिला के गर्म करना है और फिर उस मिश्रण को पीना है, जिससे आपकी कफ की समस्या दूर हो जाती है। और अब दोस्तों अगला और सबसे आखिर का आता है हमारा 9वां नुस्खा, जिसमें आपको चाहिए थोड़े से भुने हुए चने और एक छोटी कटोरी जितना दूध। तो दोस्तों इसमें आपने क्या करना है, अगर आपको जो कफ की समस्या है वो कफ अगर आपकी सांस की नली में इकट्ठा हुआ हो और उसको आपको निकालना है, तो आपको रात को सोते समय थोड़े से चने लेने हैं भुने हुए और वो खा के उसके ऊपर एक छोटी कटोरी जितना दूध पीना है, जिससे अगर आपकी सांस की नली में कफ जम गया होगा तो वो तुरंत ही निकल जाता है। तो इस तरह दोस्तों मेरे आज के इस वीडियो में मैंने आपको कफ के बारे में बताया, क्योंकि मैं देख रही थी कि अभी जो बारिश का मौसम शुरू हुआ है तो काफ़ी लोगों को कफ की समस्या हो रही है और कफ के कारण ही अगर कफ एक बार गले में जम जाता है तो उसके कारण ही हमें ज़ुकाम, बुखार और खांसी ये सब तकलीफ़ें फिर बारी बारी से शुरू हो जाती है। इसलिए मैंने सोचा कि अगर हम कफ को ही मिटा दें तो आगे की कोई समस्या होगी ही नहीं। इसलिए दोस्तों मैंने ये सोच के कफ के ऊपर वीडियो बनाया है। तो अगर आपको भी बारिश के मौसम के कारण या फिर ठंड का मौसम होता है तब भी कफ की समस्या हो जाती है, तो अगर आपको भी कफ की समस्या हुई हो तो मैंने आज के मेरे इस वीडियो में ये जो 9 नुस्खे 9 उपाय आपको बताए, उनमें से जो भी आपके घर में रखा हो वो एक उपाय आप ज़रूर एक बार आजमा के देखिए और आपको ज़रूर फ़र्क नज़र आएगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना ना भूलें। साथ ही साथ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और मुझे ये भी बताएं कि मुझे आगे नए कौन से विषय पे वीडियोस बनाने की ज़रूरत है और आप लोगों को क्या तकलीफ़ है, क्या समस्या है, तो उसके बारे में भी मैं वीडियोस बनाने की ट्राई करूँगी। और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, हर किसी के साथ मेरे वीडियोज़ को शेयर कर सकते हैं। जिस किसी को भी आपको ऐसा लगता हो कि उनको मेरे वीडियोस की, मेरे घरेलू उपायों की ज़रूरत है, उन सभी के साथ आप मेरे वीडियोस को शेयर कर सकते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।